खतरनाक कोल्ड सिरप मामले में सख्त एक्शन शुरू हो गया है। आज सुबह सुबह ईडी ने श्री सन फार्मा के 7 ठिकानों पर छापा मारा है। इन्फोर्समेंट डायरेक्टोरेट ने तमिलनाडु के दारुल हुकूमत चेन्नई वाक़े सन फार्मा के ठिकानों पर रेड की है। काबिले गौर है कि इस छापामारी में तमिलनाडु ड्रग कंट्रोल ऑफिस के आला हुक्काम के ठिकाने भी शामिल हैं। गोया इस केस में भी रक्षक ही भक्षक वाला मुहावरा सच साबित होता नजर आ रहा है। ब्यूरो रिपोर्ट, दक्कन मीडिया।